उपस्थित सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। सबसे पहले मैं डॉक्टर रंजन जी और संगीता जी का शुक्रिया अदा करता हूं, जिनके बदौलत आज उनके फेसबुक पेज से लाइव काव्य पाठ करने का अवसर मुझे मिला है। जो मित्र मुझे नहीं जानते, उनकी सूचनार्थ मैं अपना छोटा सा परिचय देना चाहूँगा। मैं संतोष एलेक्स हिंदी, अंग्रेज़ी और मलयालम में कविताएं लिखता हूं और इन भाषाओं में अनुवाद करता हूं। मेरी लगभग 50 किताबें अब तक प्रकाशित हो चुकी हैं। तो सीधे मैं अपना काव्य पाठ शुरू करता हूं। माँ का आशीर्वाद हमेशा मेरे साथ रहा है, तो मैं शुरुआत करता हूं माँ शीर्षक कविता से। माँ ने 10वीं तक की ही पढ़ाई की थी, समझदार थी वह पढ़े लिखे लोगों से भी। दुख इस बात का नहीं कि माँ अब नहीं रही, दुख इस बात का है कि जीते जी वह अपने लिए नहीं जी। आंगन, अहाता, रसोई सब कहीं मौजूद थी वह, गर्मी में, सर्दी में, तनाव में, आह्लाद में परिवार को जोड़े रखा। स्कूल से लौटने पर एक दिन मैं उसके लिए आंवला ले आया। उस दिन रसोई के अंधेरे में खड़ी होकर वह बहुत रो पड़ी। वह आधा सोई, आधा जागी और हम बड़े हुए। वह आधा सोई, आधा जागी और हम बड़े हुए। खुशी ही इस बात की है कि परिवार के सदस्यों की यादों में, सांसों में जीती है वह आज भी। मित्रों, आपको पता है आजकल किसानों का किसान अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। एक छोटी सी कविता किसानों पर, शीर्षक है उसका होना। उसका होना भरोसा पैदा करता है कि हमें अन्न मिलेगा। मिट्टी को उससे बेहतर जानता कौन है। अन्न पैदा कर वह पेट की आग बुझाता है, जहां हम भी है भागीदार उसके साथ। आग ताकत है ठिठुरते ठंड में किसान का। खेतों में लगाई गई आग कायरता का परिचायक है। उसका हौसला अफजाई करें कि हमारा जिंदा रहना उसके जिंदा रहने में है। उसका हौसला अफजाई करें कि हमारा जिंदा रहना उसके जिंदा रहने में है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है मिट्टी। मैं कुछ कविताएं मेरी जो पहली कविता संग्रह है उसमें से सुनाना चाहूँगा अभी। मिट्टी। गांव से शहर पहुंचने पर मिट्टी बदल जाती है। गांव से शहर पहुंचने पर मिट्टी बदल जाती है। गमलों में सीमित है शहर की मिट्टी, गांव की मिट्टी चिपक जाती है मेरे हाथों एवं पांवों से। मिट्टी को धोने पर भी उसकी सोंधी गंध रह जाती है। मिट्टी सांस है मेरी, ऊर्जा है मेरी, पहचान है मेरी। अपने पांव तले की मिट्टी को अरसे से बचाए रखा है मैंने। अपने पांव तले की मिट्टी को अरसे से बचाए रखा है मैंने। मिट्टी की न कोई जात है न धर्म, ये मैं, तुम, वह, वे, जो कोई भी गिरे वह थाम लेती है, जैसे माँ बच्चे को थामती है। गांव पर एक कविता।
गांव की सड़क। सड़क जहां मुड़ती है वहां दोनों तरफ खेत हैं। सड़क जहां मुड़ती है वहां दोनों तरफ खेत हैं। कहीं पर सड़क के संग क्यारियां दिखती हैं, कहीं गडेरिया भेड़ों को हाँकते हुए ले जा रहा है, कहीं कुल्फी वाले को बच्चों ने घेर लिया है, तो कभी 9 बजे की बस पौं पौं करती हुई 10:30 बजे पहुंचती है। हाट के पास उसके मुड़ने पर धूल से लथपथ यात्री व रिक्शे वाला किसी पेंटिंग से भी कम सुंदर नहीं दिखते। बस रुकती है। कोई शहर से लौटा है, कोई शहर जा रहा है, कोई ये सब देखते हुए बीड़ी पी रहा है। हाट के बंद होने की सूचना देकर बस चली जाती है। सड़क वीरान हो जाती है। बावजूद इसके वह सुबह फिर एक नए दिन के लिए तैयार होती है हमारे संग। अगली कविता का शीर्षक है पगडंडियां। पांचवी में पढ़ने वाला मेरा बेटा गांव शीर्षक पाठ पढ़ रहा था। अचानक उसने पूछा, पिताजी पगडंडियां माने क्या है? याद आई मुझे गांव की। वहां पगडंडियों के आगे कहीं पथरीली कंकरीली धरती थी, कहीं घने वन थे। पगडंडियों पर जानवरों के पैने खुरों के निशान दिखाई देते। पथरीली धरती से होकर लौटा घर कई बार। घने वन जाने से डरता था मैं। अब ना तो पगडंडियां हैं, ना पथरीली धरती, घना वन तो आश्चर्य है। पूर्व की पगडंडियों से ही नई पगडंडियां बनती थी। बेटे को कैसे समझाऊं कि पगडंडियां गवाह है गांव होने की। अगली कविता का शीर्षक है जिद। कभी कभी लगता है कि जिंदगी सांप सीढ़ियों का खेल है। किसी को सीढ़ी मिल जाती है पहले, किसी को करना पड़ता है सामना सांप का। निगलने के लिए तैयार हैं सांप, स्वागत करती हैं सीढ़ियां, तय करते हैं पासा सारे खेल का। जरूरी नहीं कि जो सीढ़ी चढ़ा पहले जल्दी आगे पहुंचेगा। सांप के खा जाने पर जल्दी नीचे गिर भी सकता है। एक वह है जो आगे निकलता है, उसे ना सांप का डर है ना सीढ़ियों का मोह। उसे चाहिए अपने हिस्से का आकाश, धरती, पानी। उसे चाहिए अपने हिस्से का आकाश, धरती, पानी। जिद है उसे बचे रहने की इस कठिन समय में। जिद है उसे बचे रहने की इस कठिन समय में। अगला कविता है नहीं बनना मुझे। नहीं बनना मुझे नदी, समुद्र बनना चाहता हूं कि वह निचले हिस्से में रहता है। तेज प्रवाह वाली नदियां रास्ता तय करती हैं उसकी ओर। नहीं बनना मुझे पत्ता, फूल बनना चाहता हूं कि यह आकाश की तरह मुक्त एवं फैला हुआ है, जो खिलते हैं, तोड़े जाते हैं दूसरों के लिए। नहीं बनना मुझे आंधी, हवा बनना चाहता हूं कि यह सुकून प्रदान करती है छूते हुए समस्त चराचर को। नहीं बनना मुझे आदमी,
नहीं बनना मुझे आदमी, संवेदन शून्य हो चुके समय में मनुष्य बनना चाहता हूं कि परंपरा, इतिहास और समाज बचा रहे। एक प्रेम कविता, राधा और कृष्ण। तुम्हारे आने से मैं खुश हो जाऊंगा, जैसे बारिश के आने पर खुश हो जाते हैं नदी, पोखर, पेड़, पौधे। तुम्हारे लिए मैंने घर सजा दिया है, दीवारों पर टांगी है पेंटिंग, खिड़कियों पर लगे हैं पर्दे नए। तुम्हारे लिए संभाल कर रखे हैं तमाम शब्द, जिनका उपयोग किए साल कई बीत गए। तुम्हारे साथ गपशप से जीवंत हो उठेंगे वे, पाएंगे सौंदर्य अपना फिर से। तुम्हारे आने से मैं खुश हो जाऊंगा, फूल खिलेंगे, तितलियां मंडराएंगी, इंद्रधनुष छा जाएगा, झूम उठेगी प्रकृति सारी। फिर से बनेंगे हम राधा और कृष्ण, फिर से बनेंगे हम राधा और कृष्ण। मित्रों, अब मेरी दूसरी कविता संग्रह से कुछ कविताएं पढ़ना चाहूंगा। मेरी दूसरी कविता संग्रह का शीर्षक है हमारे बीच का मौन। वही कविता पढ़ना चाहूंगा जो शीर्षक कविता है हमारे बीच का मौन। प्रेम की तुम्हारी अपनी परिभाषा है, जो मेरी परिभाषा से काफी भिन्न है। तुम्हारे अपने तर्क हैं, मेरे अपने। खैर, मैं कुछ कहना नहीं चाहता, कहता भी तो तुम शायद ही सुनती। मैं पूछना चाह रहा था कि अब कमर दर्द कैसा है। तुमसे मिलना एक संयोग था, हाथ थामना, साथ जीना, छूट जाना, पुनः तालमेल बैठाना, यहां तक आकर संतुलन बनाए रखना कठिन है। फिसलने का डर लगता है, चोट लगने का भी। हमारे बीच का मौन बहुत खूबसूरत था। तुम्हारा चुप होना महज खामोशी नहीं थी, यह शायद नकली ठहराव था। तुम्हारा चुप होना महज खामोशी नहीं थी, यह शायद नकली ठहराव था। तुम्हें लगा कि मैं चिढ़ जाऊंगा। तुम मेरी सबसे बड़ी सौगात हो, बिल्कुल जीवन की तरह, जैसे थोड़ा नमक, थोड़ा पानी। अगली कविता है मेरा सच अपना है। अचानक लाइट चली गई, मोमबत्ती जलाने की कोशिश में हाथ जल गया। मोमबत्ती की रोशनी में हाथ की छोटी बड़ी हल्की गहरी रेखाएं दिखाई दी, जिनमें यादें पिरोई हुई थी। बीच की, मिट्टी की, गिल्ली डंडा खेलने की, नन्हे की स्निग्ध स्पर्श की, पहली बार झूठ बोलने की, विदा करने पर बहन के गर्म आलिंगन की, टूटे कपड़ेल की यादें मौजूद थी। हथेली की रेखाएं शायद बड़ी हों या धुंधली हो गई हों, मगर घटनाएं सच है। हथेली की रेखाएं शायद बड़ी हों या धुंधली हुई हों, मगर घटनाएं सच है। इसे औरों के संदर्भ में परखना मत, चूंकि मेरा सच अपना है।
इसे औरों के संदर्भ में परखना मत, क्योंकि मेरा सच अपना है। जो भी मित्र मुझे लाइव सुन रहे हैं उन सबका हार्दिक स्वागत करता हूं और शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोग समय निकाल कर आए। अगली कविता का शीर्षक है नाच। दो खंभों के बीच तनी हुई रस्सी पर वह नाच रहा है। उसकी साथिन नीचे खड़ी है। काफी भीड़ जमी है। वे उसका नाच देख रहे हैं। न रस्सी को देख रहे हैं, न खंभों को देख रहे हैं, न साथी को। वे सिर्फ नाच देख रहे हैं। उसका नाच और तनी हुई रस्सी के बीच एक अद्भुत तालमेल है। हम भी सालों से पारिवारिक संतुलन बनाए रखने की कोशिश में नाच रहे हैं। फर्क इतना कि उसके सिर पर छत नहीं है और हमारे सिर पर छत है। फर्क इतना कि उसके सिर पर छत नहीं है, हमारे सिर पर छत है। शहर पर दो कविताएं सुनाना चाहूंगा। मुंबई। सुबह 5 बजे पति पत्नी काम कर रहे हैं जल्दबाजी में। सुबह 5 बजे पति पत्नी काम कर रहे हैं जल्दबाजी में। सोए हुए लोगों के सपनों में इन दोनों का मौन संवाद सुनाई देता है। मित्र, आपको सुकून कहाँ मिलता है? पूजा पाठ में, दान दक्षिणा में, कविता में? पति पत्नी की खुशी देखो, 6 बज गए हैं, निकल गए हैं दोनों लोकल पकड़ने। पति पत्नी की खुशी देखो, 6 बजे हैं, निकल गए हैं दोनों लोकल पकड़ने। मुंबई में सुबह के वक्त केवल स्त्री पुरुष होते हैं। मुंबई में सुबह के वक्त केवल स्त्री पुरुष होते हैं। अगली कविता दिल्ली शहर पर है। दिल्ली। बीच बीच में पुराने नए शहर घूम आता हूं मैं। शहर वो आना, वहां के लोग, संस्कार, भाषा, रीति रिवाजों से परिचित होना भी है। दिल्ली जाने पर मित्र इंतजार करता स्टेशन में। क्या होर्डिंग, साइन बोर्ड, यातायात, स्कूल, कॉलेज से शहर बनता है? आखिर दिल्ली में क्या है? इंडिया गेट, पार्लियामेंट हाउस, कनॉट प्लेस, मेट्रो। दिल्ली में लोग रहा करते थे, अब वहां भीड़ रहती है। काफी दिनों बाद दिल्ली हो आया। मेरा मित्र इस बार मुझसे मिलने नहीं आया। शायद वह शहर से बाहर गया हो। उसके घर पहुंचा तो पड़ोसी ने बताया कि काफी दिनों से नजर नहीं आया। मित्र के अभाव में दिल्ली पहुंचना, घर पहुंचना है मां की अनुपस्थिति में। दुश्मनों द्वारा तबाह खेतों में पहुंचना है, पालने में उपेक्षित बच्चों के पास पहुंचना है। मित्र के अभाव में दिल्ली पहुंचना, घर पहुंचना है मां की अनुपस्थिति में। दुश्मनों द्वारा तबाह खेतों में पहुंचना है, पालने में उपेक्षित बच्चे के पास पहुंचना है। हो सकता है कि मैं दोबारा कभी दिल्ली न जाऊं। अगली कविता का शीर्षक है सरहद। ये शब्द जितना मेरा है उतना तुम्हारा भी है। ये शब्द जितना मेरा है उतना तुम्हारा भी है।
मेरे लिए यह सूचना है, इसे पार करने पर रिश्तेदारों से मिल पाऊंगा। दोनों तरफ तैनात सैनिक फाटक खोलते हैं। तालियों के बीच लोग जाते हैं दोनों ओर। झंडे फहराए जाते हैं दोनों ओर। हमारे झंडों का रंग अलग अलग है, समान है आटा रोटी हींग जीरा हल्दी धनिया मिर्च नमक दोनों तरफ। हमारे झंडों का रंग अलग अलग है, समान है आटा रोटी हींग जीरा हल्दी धनिया मिर्च नमक दोनों तरफ। समान है दोनों तरफ माँ की दुआ पिता का प्यार, बहन की सिसकियां भाई की बेचैनी, अजान की आवाज सेवई का स्वाद। खून दोनों तरफ है लाल, सरहद पार की खबरें करती है परेशान। महीनों बाद फाटक खुलता है, फिर मिलेंगे हम खुले आकाश के नीचे गुनगुनी धूप में, जहां पुनः यह एहसास दृढ़ हो कि यह शब्द जितना मेरा है उतना तुम्हारा भी है। यह शब्द जितना मेरा है उतना तुम्हारा भी है। गांव पर एक और कविता सुनाना चाहूंगा। गांव की गलियां। यहां से गुजरना मात्र रास्ता तय करना नहीं होता, यहाँ के लोगों की जिंदगी को समझना भी होता है। यहाँ से गुजरना मात्र रास्ता तय करना नहीं होता, यहाँ के लोगों की जिंदगी को समझना भी होता है। गांव की गली में कहीं जुबैर की माँ पोते की दांत मंजवाती हुई दिखती, कहीं सोहन दूध लेकर लौटा है। गोबर से पोते गए दीवार की तरफ से गुजरते अपरिचित के इर्द गिर्द घूमता है जबरू कुत्ता। रसोई के पास लेटी है कबरी बिल्ली। खेत से तुरंत लाई गई तोरी और लौकी हमसे बतियाते, तुरंत बना लो सब्जी। आंगन से उठते चूल्हे के धुएं की सोंधी खुशबू, गाय की रेकन तुलसी चौरा निर्मलता है गांव की। आंगन से उठते चूल्हे के धुएं की सोंधी खुशबू, गाय की रेकन तुलसी चौरा निर्मलता है गांव की। इन घटनाओं में गांव की नीरवता इतनी की दूर हैंडपंप चलाने की आवाज सुनाई देती है। गांव की गलियां मात्र गलियां नहीं है, अनकहे बहुत कुछ कह जाती है। गांव की गलियां मात्र गलियां नहीं हैं, अनकहे बहुत कुछ कह जाती हैं। मित्रों, दाम्पत्य कविता है, ये एक श्रृंखला में है। 3 छोटी छोटी कविताएं हैं। पहला दाम्पत्य, पहला कविता। शुरुआती दिनों में सब कहीं प्यार नजर आता था, लगता था सारी प्रकृति झूम उठी है सिर्फ हमारे लिए। समझ रहे थे कम, चाह रहे थे एक दूसरे को ज्यादा। रात को भोजन करने पर एकाध कौर थाली में छोड़ देता मैं, वह छाव से खाती। जिंदगी के वो खूबसूरत पल, लगता था कि हवा मेघ आसमान सब हमारे लिए बना था। अब शादी के बाद कुछ और साल बीत जाते हैं। दाम्पत्य 2। हम घर से साथ निकलते, शाम को दफ्तर के बाद साथ बाजार जाते, लौटते समय शाम को खाने पर साथ नहीं बैठते। लौटते साथ शाम को खाने पर साथ नहीं बैठते। माँ का हृदय कथरी सा बिछता है, बाबूजी जागते हैं रात भर। दोनों परिवार वालों की आपसी सहमति से हुई थी शादी हमारी। अब शादी के कुछ और साल बीत जाते हैं। दाम्पत्य 3।
शादी के अब कई बरस हो गए, बच्चे गृह कार्य कर रहे हैं, माँ पूजा पाठ। पहले जैसा प्यार नहीं रहा अब, लगता था प्रकृति भी साथ नहीं दे रही है। समझ रहे थे ज्यादा, चाह रहे थे कम। रात को भोजन करते हुए रोटी में सब्जी में कमी ढूंढता मैं। बच्चों के प्लेट से एक आध लुकमा नीचे गिरने पर डांटता उन्हें। मेरे हिस्से का बादल, हवा, पानी अब पहले जैसा नहीं रहा। बादल के पीछे सूरज छिपता है, रोशनी नहीं। उम्मीद है पुनः तालमेल बिठाया जा सकता है। बादल के पीछे सूरज छिपता है, रोशनी नहीं। उम्मीद है पुनः तालमेल बिठाया जा सकता है। नानी पर एक कविता है। मेरी नानी माँ की पुण्यतिथि। साल में एक बार हमारा परिवार उन्हें याद करते हैं। उनकी मृत्यु मेरे जन्म से पहले हुई थी। वह वापस आती रहती है बार बार, ऐसा परिवार वालों का विश्वास है। कभी फूल बन, कभी हवा बन, कभी सुबह की नीरवता बन, कभी नन्ही चिड़िया बन। वह वापस आती रहती है बार बार, ऐसा परिवार वालों का विश्वास है। कभी फूल बन, कभी हवा बन, कभी सुबह की नीरवता बन, कभी नन्ही चिड़िया बन। आज उनकी पुण्यतिथि है। नई फूलमाला चढ़ाई जाती है, पूजा पाठ होता है, रिश्तेदार खा पी कर लौट जाते हैं। मैं नानी का चेहरा याद करने की कोशिश करता हूँ। मैं नानी का चेहरा याद करने की कोशिश करता हूँ। सब कहते हैं वह मेरी माँ जैसे दिखती थी। सब कहते हैं वह मेरी माँ जैसी दिखती थी। अगली कविता का शीर्षक है बुढ़ा बेचती औरत। शाम का वक्त है। समुंदर किनारे सड़क से सटे पैरपट के तले भुट्टा बेचती है वह। उसकी गोदी में लेटा बच्चा दूध पी रहा है। दूसरा जमीन में लोटता हुआ उसके पास पहुंचने की कोशिश में। उसकी गोदी में लेटा बच्चा दूध पी रहा है। दूसरा जमीन में लोटता हुआ उसके पास पहुंचने की कोशिश में है। मोल तोल करता है ग्राहक भुट्टे के लिए। शाम ढलते ही मोल तोल भुट्टे का नहीं उसका होता है। मोल तोल करता है ग्राहक भुट्टे के लिए। शाम ढलते ही मोल तोल भुट्टे का नहीं उसका होता है। एक और प्रेम कविता। शीर्षक है चले आओ। तुम्हारे जाने के बाद चावल की खुद्दी, शक्कर की चिरौंजी, चीमियों में दाना एवं गोखुर से उठती धूल पर मेरा ध्यान गया। तुम्हारे जाने के बाद चावल की खुद्दी, शक्कर की चिरौंजी, चीमियों में दाना एवं
गोखुर से उठती धूल पर मेरा ध्यान गया। ऐसा नहीं था कि तुम्हारे रहने पर चावल की खुद्दी नहीं बिखरती थी, शक्कर की चिरौंजी को चींटियां नहीं ले जाती, चीमियों में दाना नहीं उतरता था एवं गोखुर से धूल नहीं उठती थी। तुमको लिखी चिट्ठियों को मैंने फाड़ दिया, पिंजरे से मुक्त चिड़ियों से उनके टुकड़े नीचे गिर रहे हैं। तुमको लिखी चिट्ठियों को मैंने फाड़ दिया, पिंजरों से मुक्त चिड़ियों सा उनके टुकड़े नीचे गिर रहे हैं। मेरा आंगन तेरे आहट की प्रतीक्षा में है, चले आओ। मेरा आंगन तेरे आहट की प्रतीक्षा में है, चले आओ। मित्रों, बस 2-3 कविता के बाद मैं अपना यह काव्य पाठ यहाँ समाप्त करना चाहूँगा। अगली कविता का शीर्षक है आना। माफ कीजिएगा, आना नहीं, ये अलग कविता है, अलग होना। हमने अलग होने का निर्णय लिया। मैंने प्रेशर कुकर लिया, उसने कड़ाही। मैंने सॉस पैन लिया, उसने फ्राइंग पैन। मैंने तवा लिया, उसने चिमटा। हमने अलग होने का निर्णय लिया। मैंने प्रेशर कुकर लिया, उसने कड़ाही। मैंने सॉस पैन लिया, उसने फ्राइंग पैन। मैंने तवा लिया, उसने चिमटा। हम मिल्क कुकर की सीटी के इंतजार में थे। सीटी बजी, मैं अपनी चीजों को ले निकल गया। शाम को हम एक ही तारों को गिनते, हमारे लिए एक ही हवा बहती। शाम को हम एक ही तारों को गिनते, हमारे लिए एक ही हवा बहती। साल बीत गए कई, विदा होते समय चुनी हुई चीजें सुरक्षित हैं अब भी हमारे पास। साल बीत गए कई, विदा होते समय चुनी हुई चीजें सुरक्षित हैं अब भी हमारे पास। कभी कभार वह मेरे घर पर चाय के लिए आती और मैं उसके घर डिनर के लिए जाता। कभी कभार वह मेरे घर पर चाय के लिए आती और मैं उसके घर डिनर के लिए जाता। अगली कविता का शीर्षक है मैं सीरियाई शरणार्थी हूँ। मैं सीरियाई शरणार्थी हूँ। हमारी संख्या बहुत है, हमारे नामों से हमें पहचान सकोगे जैसे हम दूसरों को उनके नाम से पहचानते हैं। आप सा हम खांसते हैं, आप सा हम छींकते हैं। रोने पर आंसू बहता है, हमारे और तुम्हारी नसों में दौड़ता खून लाल है। आप सा हम खांसते हैं, आप सा हम छींकते हैं। रोने पर आंसू बहता है, हमारे और तुम्हारी नसों में दौड़ता खून लाल है। अब 5 साल होने को है, तंबुओं में रहते हुए हमारे बच्चे खेलना भूल गए। स्कूल उनके लिए सपना है, महिलाएं महीनों से सोई नहीं। तंबुओं के अंदर की जगह जितनी सिमटी है दुनिया हमारी। हम इंतजार में हैं नवरोज पर नया साल मनाने के लिए। हम इंतजार में हैं नवरोज पर नया साल मनाने के लिए। मित्रों, मैं इस अवसर पर उन सभी लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने मेरे इस लाइव काव्य पाठ को सुना। मुझे ये जो मौका दिया उसके लिए मैं पुनः डॉक्टर रंजन जी और संकिता जी का शुक्रिया अदा करता हूँ। जाते जाते अंतिम कविता, ये मेरी तीसरी कविता संग्रह पिता मेरे, जो एक लंबी कविता है, उसमें से एक अंश पढ़ते हुए मैं आज का यह काव्य पाठ यहाँ समाप्त करना चाहूँगा।
पिता मेरे, इस कविता संग्रह का एक खंड है, छोटा सा खंड। बरामदे में बैठने की एक जगह होती थी उनकी, दैनिक पढ़ते थे बैठ वहाँ। कभी इशारा करते मुझे चश्मा लाने, कभी माँ को चाय लाने। एक दिन की बात है, वे गुसलखाने में गिर पड़े। कई दिनों के बाद उनके साथ बैठा काफ़ी देर, घुटनों को सहलाया, बाहों को भी। मैंने पिताजी को कभी इस अवस्था में देखा नहीं। जिन हाथों ने मुझे उठाया पहली बार, थपथपाई पीठ मेरी, हाथों से हाथ मिलाया, दिया आशीर्वाद, वही आज प्रार्थना की मुद्रा में थे। मैं थोड़ी देर के लिए उनके साथ बैठा रहा। माँ रसोई से दौड़कर आई। कोई बात नहीं, संभाल लूंगा कह माँ को भेज दिया। आंखें नम थी उनकी, बूंद टपकी मेरी आंखों से, होंठ हिले उनके, शब्द प्रार्थना के निकले मेरी जुबान से। दूसरे दिन शाम को मिलने के लिए कहा मुझसे। डायरी खरीद कर लौटा देर से, कमरे में सो रहे थे वे। डायरी तकिए के पास रख चला आया। सांसें फूल गई उनकी, आईसीयू के शीशे में देखा उनको, सो रहे थे एक तरफ मुड़कर। आखिर क्या बात थी जो वे मुझसे कहना चाहते थे? सो रहे हैं वे अब भी। बिस्तर से लगे कार्डियक मॉनिटर में दर्ज रीडिंग उठती और गिरती है। आईसीयू के बाहर बेंच पर बैठी माँ और बहन की आंखें भी नम हैं। इशारा किया बहन को, माँ को संभालने। आखिर क्या बात थी जो वे मुझसे कहना चाहते थे? नर्स ने आवाज दी, मरीज को नाश्ता दो। मैं अंदर गया, उन्हें आहिस्ता से उठाया। कहा मुझसे, बेटा मुझे घर जाना है, 2 दिन के बाद चलेंगे। मैंने कहा। बच्चों से हट किया कि नाश्ता नहीं करेंगे। चाय में भिगोकर 2 टुकड़े डबल रोटी खिलाई, तीसरे के लिए मना किया। थोड़ा सा पानी पी लेट गए, फिर उठे नहीं कभी। थोड़ा सा पानी पी लेट गए, फिर उठे नहीं कभी। आज भी बरामदे में बैठने पर अनजाने में उठ जाता हूँ चश्मा लाने। चाय का प्याला लिए खड़ी माँ नजर आती है। आज भी बरामदे में बैठने पर अनजाने में उठ जाता हूँ चश्मा लाने। चाय का प्याला लिए खड़ी माँ नजर आती है। पिता मेरे, आखिर क्या बात थी जो आप मुझसे बताना चाहते थे? पिता मेरे, आखिर क्या बात थी जो आप मुझसे बताना चाहते थे? सभी को शुक्रिया और धन्यवाद।